الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المكرمين المعظمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرا دل اور میری جان مدینے والے تجھ پہ سو جان سے قربان مدینے والے آڑے آتی ہے تیری ذات ہر ایک دکھیا کے میری مشکل بھی ہو آسان مدینے والے آمین یا اللہ محترم بزرگو دوستو اور عزیزو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایا فضل و کرم اور احسان عظیم ہے بالخصوص جو ہمارے احباب امریکن اسلامی سوسائٹی سے مربوط ہیں خانقاہ شریف سے مربوط ہیں اس میں اکثریت ساری ہند و پاک ہی کے لوگ ہیں اور جو باشندے جو یہاں ہجرت کر کے آئے ہیں اس خطے سے تعلق رکھنے والے ہی احباب الحمدللہ زیادہ اس خانقاہ سے اس سینٹر سے جڑے ہوئے ہیں اور باوجود اس کے کہ بر صغیر میں ہند و پاک کی تاریخ کے اندر کوئی ہمیں روایت ایسی نہیں ملتی کہ جہاں راست خود رسول پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے خلفاء خلفاء راشدین راست پہنچے ہیں یا کوئی وفد سرکار پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے نمائندوں کا ہند و پاک میں آیا ہو لیکن باوجود اس کے کہ کوئی نبی کی باضابطہ طور پہ کوئی مستند تاریخ ہمیں ہندوستان کی سرزمین پہ نہیں ملتی پھر کیا بات ہے کہ کروڑہا کروڑ مسلمان اس خطے میں جیتے ہیں اس خطے کے اندر لوگ رہتے ہیں آخر یہ ایسا بڑا انقلاب آیا تو کیسے آیا باوجود اس کے کہ راست نہ صدیق اکبر وہاں پہنچے نہ فاروق اعظم وہاں پہنچے نہ ان کا وفد پہنچا نہ سرکار عثمان غنی پہنچے ہیں نہ مولائے کائنات پہنچے ہیں نہ کوئی ہمارے جو ائمہ ہیں ائمہ مجتہدین ہیں نہ امام اعظم وہاں پہنچے نہ امام شافعی وہاں پہنچے نہ امام مالک وہاں پہنچے نہ احمد ابن حنبل امام وہاں پہنچے تو پھر ایسی کیا بات ہو گئی کہ ہندوستان میں ایسے کروڑوں کی تعداد کے اندر مسلمان زندہ ہیں آخر اس کے پیچھے فکر تو کرنی چاہیے کہ آخر کیسے ہو گیا یہ انقلاب تو پھر ماننا پڑے گا اور ہمیشہ ہمیں احسان مند رہنا پڑے گا اولیاء کاملین اللہ کے ولیوں کا کہ انہی کا صدقہ ہے کہ اس سارے خطے کو اسلام سے بھر دیا کلمے کی گونجے اور صدائیں وہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جاری اور ساری فرما دی یہ اولیاء کاملین ہی کا صدقہ ہے اللہ کے ولیوں کا صدقہ ہے یہ تمام خلفائے راشدین کے پیروکاروں کا صدقہ ہے ائمہ مجتہدین کے پیروکاروں کا صدقہ ہے کہ الحمدللہ آج ہندو پاک کے اندر اس سارے خطے میں بر صغیر میں اسلام کا بول بالا ہے وہ اولیاء اللہ کا صدقہ ہے تو بحیثیت نائبین رسول نائبین صحابہ نائبین اہل بیت انہوں نے کام کیا اور آج اس سارے خطے کو کلمہ توحید کی خوشبو سے مہکا دیا سرکار کی غلامی سے مہکا دیا آپ اندازہ تو لگائیے کہ وہ زمانہ کہ جہاں پہ کہ ان کے جو ادیان تھے جو پہلے سے وہاں پہ مروجہ جو ادیان تھے اس سے ہٹ کے اگر کوئی دین کی بات کرتا تو اس کا قتل ہو جاتا تو پھر آخر یہ جو ہمارے مبلغان اسلام ہمارے اولیاء اللہ ہمارے سرداران جو اپنی سلطنتوں کو چھوڑ کے آئے اپنی تجارتوں کو چھوڑ کے آئے اپنے گھر بار کو چھوڑ کے آئے صرف اس نیت کے ساتھ کہ سرکار پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کی غلامی کو عام کریں گے کلمہ توحید کی صداؤں کو عام کریں گے اور جہاں گئے جس مقصد سے گئے چاہے اگر
तिजारत भी उनका मकसूद किसी का था, लेकिन अव्वल प्रायोरिटी ये थी कि इस्लाम का फरोग, इस्लाम का प्रोपोगेशन, और बाद में फिर तिजारत। अल्लाह अकबर। तिजारत भी ऐसी की कि जिस खित्ते में तिजारत की सारे तुजार इस्लाम में दाखिल हो गए। इनकी अखलाक मंदी को देख के, इनकी मामलतदारी को देख के, इनकी शराफत को देख के। और इन्हीं औलिया अल्लाह के अंदर एक ऐसा मुबारक नाम है, हजरत सैयदना सिराजुद्दीन जुनैदी रहमतुल्लाहि तआला। सुभान अल्लाह। आप शेख दक्कन के नाम से मशहूर व मारूफ हैं, और हुजूर सैयदना इमाम ताइफा हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह कुद्दस सिर्रहु की आप नस्ल पाक से तशरीफ लाते हैं। और हजरत जुनैद बगदादी कुद्दस सिर्रहु का मामला तो यह है कि आप इमाम ताइफा हैं, इमाम अइमा हैं, बल्कि जिस आका मौला के हम सब गुलाम हैं हुजूर सैयदना गौसुल आजम रज़ी अल्लाह तआला, वो आपके भी सरदार। सुभान अल्लाह। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह सरकार गौस पाक के भी पीरों के अंदर होते हैं। सुभान अल्लाह। आप अंदाजा तो लगाइए कैसा मुबारक शजरा है, और एक लंबी तारीख है हुब्बे रसूल की, हुब्बे अहले बैत की, के वाकयात के अंदर, तारीख के अंदर जगह जगह ये बात मशहूर और मारूफ है, और हद तवातुर तक ये बात पहुंच गई है कि हजरत जुनैद बगदादी को यह मकाम भी मिला तो अहले बैत की मोहब्बत के सदक़े में, आले रसूल के सदक़े में यह मकाम मिला। अल्लाह अकबर। के सरकार पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख्वाब में तशरीफ लाकर फरमाया कि जुनैद तूने मेरी औलाद की इलाज रखी, आज से मैं तेरी इलाज रखने लगा। अल्लाह। फिर आलम यह हुआ कि सारे जमाने के अंदर उनका शोहरा इमाम ताइफा बन गए। बल्कि अभी कुछ यानी कि तकरीबन 4 साल कबल या 5 साल के हेर फेर में चेचनिया के अंदर बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें तकरीबन 100 से जायद ममालिक के जितने सरबराहान थे, सुदूर थे, या उनके जो इस्लामिक लीडर्स थे, मुफ्तियाने किराम थे, पूरी दुनिया से उन्होंने बुलाया। अल्लाह उसको भी सलामत रखे और ताकत और कुव्वत और हिम्मत दे कि वो इस्लाम की और मजीद खिदमत कर सके। कि ये जो हर तरफ से लोग हमला आवर है कि दो ही ग्रोह आज जमाने के अंदर मुसलमानों में ज्यादा मारूफ है, एक सुन्नी और एक शिया। अब अहले तशय्यु जो है इनका तो बाज़ाब्ता एक अकीदा है, और बबांगे दोहल वो कहते हैं कि उनका जो मामला है वो किसी तरीके से भी उनके अकीदे पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। लेकिन जो अहले सुन्नत व जमात है इसके अंदर हर कोई जाली तौर से एंट्री लेने की कोशिश करता है, जबकि रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये बात फरमा दी कि आपसे पूछा गया कि या रसूल अल्लाह अगर 73 फिरते हैं तो फिर 72 उसमें नारी हैं और एक नाजी है, तो आप ये फरमाइए आखिर वो नाजी, वो फतेह हासिल करने वाला फिरका कौन सा होगा? तो आपने फरमाया मा अना अलैहि वसहाब अहले सुन्नत वल जमा, कि मैं जिस पे हूं मेरे सहाबा। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये बात जाहिर करने की जरूरत नहीं है कि हमें जो है कसीर तादादों को देख के नहीं देखना कि वो अहले सुन्नत व जमात है, या जिनकी 50 माले की बिल्डिंग है, 50 कमरों की बिल्डिंग है, बड़े इदारे। हमें ये देखना है कि उस जमात के अंदर एक गौसे आजम है क्या, एक उस जमात में गरीब नवाज है क्या, एक उस जमात में इमाम आजम है क्या। अल्हम्दुलिल्लाह ये शरफ हमको मिला हमारे आबा व अजदाद के सदके में, हमको वो नहज मिली है जो इस जमात से ताल्लुक रखती है। अब जो जाली तौर से आ जाते हैं और हर कोई सुन्नी के अंदर अपने आप को लाने की कोशिश करते हैं, तो इसके ऊपर बाज़ाब्ता बहस की गई चेचनिया के अंदर, जिसमें जामिया पूरी दुनिया के उलमा, बड़े बड़े जो चोटी के क्रीम हैं वो सब आए, और उन्होंने बाज़ाब्ता डिक्लेरेशन दिया कि एक है अहले तशय्यु शिया और एक है अहले सुन्नत व जमात, और तीसरा इन्होंने बोला ये जो जाली लोग हैं हम इनको अलग करें, ये जो सुन्नियत का नाम खराब कर रहे हैं इनको निकालो, और उनको बाज़ाब्ता तौर पे डिक्लेयर करके जाहिर किया जमाने के सामने कि ये वहाबिया है, ये सलफिया है, इनका सुन्नियत से कोई ताल्लुक नहीं। अब सुन्नियत की जो पहचान बताई गई उसके अंदर,
उस डिक्लेरेशन के अंदर 100 से ज़ायद ममालिक के सरबराहान मुस्लिम सरबराह बड़े बड़े उलमा मुफ्तियान किराम उसके अंदर जो अकायद जो कोर अकायद है जो हमारे अहले सुन्नत व जमात के हैं और जो इन अकायद से टकराएगा वो सुन्नी नहीं कहलाएगा। उसमें से जो एक इमाम को उन्होंने हाईलाइट किया अकायद जो मुश्तरिका तौर पे जाहिर किए गए उसके अंदर जो एक इमाम का अकीदा कि इनकी जो पैरवी करेगा वही सुन्नी माना जाएगा और जो इनकी पैरवी नहीं करेगा इनसे इन्हराफ करेगा वो सुन्नी नहीं माना जाएगा उसके अंदर सरे फेरिस अकायद हजरत जुनैद बगदादी उन्होंने दर्ज फरमाया जो हजरत इमाम ताइफा हजरत जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के तारीख पे उनकी पैरवी में उनके जो बताए हुए अकायद हैं उसकी जो पैरवी करेगा वही अहले सुन्नत व जमात से होगा जो इसे इन्हराफ करेगा वो सुन्नियत से खारिज है। तो ऐसी बड़ी शख्सियत ये जो है औलिया अल्लाह के ऊपर बाज़ाब्ता तौर पे कि भाई औलिया अल्लाह क्या खाली भाई बस उन जानिमाज में बैठे रहना अल्लाह अल्लाह करना दम करना फूकना ये औलिया अल्लाह तो बैठ जहां फकीर बैठ गया वहां अल्लाह तबारक व तआला करम फरमा देता है लेकिन इनकी कुरान के हवाले से जो खिदमत हदीस के हवाले से जो खिदमत जो फलाही खिदमत है जो इस्लाम के ऊपर इनका एहसान है जो इन्होंने अहया दीन किया इस्लाम को फिर जिंदा किया ये अली अल्लाह के कमारात ये असल इनके करामात है कि कुरान की रोशनी को सारे जमाने में फैला दिया। न कोई बाज़ाब्ता मुस्तनद तारीख बताती है हिंदो पाक के अंदर कोई नबी आए न कोई मुस्तनद तारीख बताती है कि खुलफाए राशिदीन आए न अइम्मा मुज्तहिदीन आए न बाज़ाब्ता तौर पर रसूल पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम के बाज़ाब्ता नुमाइंदों के तौर पर एक वफद आया लेकिन हिंदुस्तान में करोड़ हा मुसलमान अल्लाह अकबर तो फिर मानना पड़ेगा तस्लीम करना पड़ेगा कि इन्हीं औलिया कामिलीन का सदका है कि इन्होंने सारे खित्ते को इस्लाम से भर दिया। अज़ीज़ान मुहतरम इसी मुबारक शजरे से हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी रहमहुल्ला जिन्हें शेख दकन भी कहा जाता है आप तशरीफ लाते हैं एक अच्छे खानवादे से तशरीफ लाते हैं और एक ताल्लुक तो यकीनी तौर पर हमारा ये भी है कि हमारे अजीजुल कदर ब्रादर मोहतरम शाहिद इकबाल जुनेदी साहब उस सिलसिले से ताल्लुक रखते हैं वो भी एक बात थी उनकी भी मोहब्बतों का मामला था लेकिन यकीनी तौर पे औलिया अल्लाह जो होते हैं ना अल्लाह के वली इस पे तो किसी का इजारा नहीं है तो सबके हैं ये यूनिवर्सल शख्सियात होती हैं बल्कि हमने तो ऐसों को भी देखा है अपनी आंखों से देखा है बड़ी बड़ी और बड़ी बांग बातें करते रहे लेकिन जब मसाइल घर के अंदर खुद आए ना तो वो जो हर तरीके से कुफर शिर्क कुफर बिदअत के नारे लगाते थे मैंने रोते रोते बारगाहों के ऊपर दौड़ते हुए उनको फिर देखा और फिर जो उनमें चेंज आया और इंकलाब आया बोलते तो सब है लेकिन जब जान पे आ पड़ती है ना तो फिर अल्लाह के वली के पास ही हाजिरी अल्लाह के वली के पास ही हाजिरी है उनकी और वहीं से फिर फैजियाब होते हैं। तो बल्कि हमारे प्यारे भाई अजीज़ुल क़द्र शाहिद इकबाल जुनेदी साहब से जब पहली मरतबा मेरी बात हुई काफ़ी अरसा पहले गालिबन यानी 8-9 साल पहले या 10 साल से कबल तो जब पहली मरतबा फ़ोन पे बात हुई थी हुजूर बदर मिल्लत से क़िबला वालिद गिरामी हुजूर शहज़ादे ग़ौसुल आज़म हज़रत मौलाना सैयद शबुद्दीन क़ादरी जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह से ये रद्द करना चाहते थे बात करना चाहते थे मुलाकातें गालिबन उनकी हुई थी पहले से लेकिन वो तशरीफ़ लाना चाहते थे और किसी मसले पर बात करना चाहते थे तो इन्होंने अपना तारुफ करवाया कि मैं शाहिद इकबाल और हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी के सिलसिले से मेरा ताल्लुक अल्लाह अकबर वो कहना ही था मैंने भाई कहाँ हैं आप अरे आप तो हमारे साथ होना चाहिए वो जो नस्बत थी जुनेदी मैंने कहा ये तो आप तो हमारे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो ताल्लुक फिर ऐसा बना कि फिर आज तक है और इंशाअल्लाह ताला नस्लों तक ये सिलसिला बाकी रहेगा हमेशा हमेशा ये ताल्लुक ये मोहब्बत का ताल्लुक बाकी रहेगा। और दूसरा ताल्लुक हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी कुद्दस सिर्रहु से हमारा यूं भी है कि हमारे जो जद्दे करीम हैं हुजूर सैयदना शाह हबीबुल्लाह क़ादरी अल जिलानी क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ उनके तकरीबन 17 साहिबजादगान और साहिबजादियाँ थी उनमें से एक जो नस्ल साहिबजादी की तरफ से आई है वो आज जो मौजूदा सज्जादगान है वो उन्हीं की औलाद से और जो इनके सज्जादा नशीन है मौजूदा हजरत
बाबा ताजुद्दीन जुनेदी मद्दज़िल्लाहु अली, अल्लाह तबारक व तआला उनकी उनके साये हयात को दराज तक दराज फरमाए। शाहिद भाई के भी पीर हैं और हमारे कराबतदार भी हैं। उनसे एक ताल्लुक ये हुआ कि बड़ा अरसा पहले गुलबर्गा शरीफ में तकरीबन आज से 20 साल कबल एक बड़ी कॉन्फ्रेंस थी सुन्नी दावत इस्लामी की, हजरत सरकार बंदा नवाज के दामन के अंदर आस्ताने के, और हुजूर बदर बिल्लत को बहसियत मेहमान खसूसी या उनकी सदारत में वो जलसा रखा गया था और फकीर भी खिदमत में था हजरत के। तो मैंने देखा कि एक बड़े रोब के साथ एक शख्सियत आ रही है, बड़े दबदबे के साथ, और बड़ा रोब उनका जो है लोगों के ऊपर था। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ मैं बड़ा मुतासिर भी हुआ, एक मशायख आ रहे हैं वहाँ, फिर मुलाकात भी हुई हजरत से भी, उन्होंने बड़ी मोहब्बत से मुलाकात की, हजरत ने भी बड़ी उनकी कदर फरमाई। बहरहाल पता लगा कि ये जो है हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी के सज्जादा नशीन हजरत बाबा ताजुद्दीन मद्दज़िल्लाहु है। और वो जो रोब था तो यकीनी तौर पे कि भाई लोगों की मोहब्बत ऐसी है उनके ऊपर, लेकिन उनकी जो जाती शख्सियत थी इंतहाई डाउन टू अर्थ, इंतहाई हम्बल और मुकम्मल ह्यूमिलिटी से भरी हुई, एक जो इनके सारी वाली, मैं बड़ा मुतासर हुआ। बहरहाल जब ताल्लुक बना, बातें हुई, तो फिर मालूम मुझे उस वक्त ये बात आश्कार हुई कि वो हमारे ही एक जद्दे करीम के नवासे होते हैं और हम उसी आस्ताने के पोते हैं और हामिद पाया साहब उसके सज्जादा नशीन भी हैं। तो वो एक ताल्लुक था। फिर हुजूर जलालतुल इल्म का जब विसाल हुआ तो आप उनके चहलों में भी तशरीफ लाए, और फिर एक कॉन्फ्रेंस हुजूर बद्र मिल्लत ने तरीकत कॉन्फ्रेंस की थी, बावजूद इसके कि उनकी मसरूफियात बेपना थी, लेकिन हजरत की दावत पे वो खुद रास्त फिर हैदराबाद तशरीफ लाए, और लाने के बाद कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने बयान भी फरमाया और अपने ताल्लुक का भी इजहार फरमाया। फिर हम जब गुलबर्गा शरीफ गए, मैं और क़िबला हुज़ूर वालिद गिरामी ने सफ़र किया, तो हुज़ूर सैयदना सिराजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने पे भी हाजिरी हुई और हजरत से भी मुलाकात हुई, हजरत ताजुद्दीन जुनेदी मद्दज़िल्लाहु से, और बड़ी उन्होंने कदर भी फरमाई, बड़ा एक ताल्लुक बना, बहुत तफसीली गुफ्तगू ख़ानदानी तौर पर हुई। फिर आपने, और बावजूद इसके देखिए आप, ये पीरों का और ये बुजुर्गान दीन का और सूफिया का जो काम था खुद मसनत पे है, और माशाल्लाह उस जमाने में उनकी खानखा भी तामीर हो रही थी और बड़े रोबदार शख्सियत है, खुद उठते हैं अपनी मसनत से और नजर पेश करते हैं। हुज़ूर बद्र मिल्लत को उन्होंने नजर पेश की, इस फकीर को भी नजर पेश की, कहा आप गौसे पाक की औलाद हैं, आप तशरीफ लाए हैं, मैं आपको नजर पेश कर, जबकि जरूरत नहीं थी भाई, जिसके खुद हजारहा लाखों मुरीदीन इर्द गिर्द फैले हुए, लेकिन वो जो सूफिया की तालीमात का मुरक्का हकीकत के अंदर हजरत ताजुद्दीन जुनेदी मौजूदा जमाने के अंदर। तो बोलने का मकसद ये नहीं है कि उन्होंने हमारी इज्जत फरमाई, वो किसी के साथ भी उनका यही रवैया जो बाज़ाब्ता सूफिया के घराने से आते हैं, वस्पा की औलाद है, या जो उलमा के घराने से, उनकी बड़ी कदर करते हैं। और फिर हमने ये महसूस किया, और मैंने बारहा उनका तस्करा हजरत बद्र मिल्लत से भी सुना कि बड़े सूफी बुजुर्ग हैं और एक मानो में मज़ूब सालिक आपकी जो है कैफियत है, मज़ूबियाना आपकी कैफियत है, एक सालिक शख्सियत है, और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको वो कैफ अता फरमाया है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह आपकी जुबान के अंदर भी वो तासीर दिया है कि अल्लाह उसको शर्फ कबूलियत अता फरमाता, बड़ी सूफी शख्सियत। तो बहरहाल हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के उर्स मुबारक के अय्याम चल रहे हैं, और भाई की भी ख्वाहिश थी, और हमारा तो ये वतीरा रहा है कि औलिया अल्लाह तो सारे हमारे हैं, और ये शरफ अहले बैत सेंटर को, अमेरिकन इस्लामिक सोसाइटी को ये हासिल है कि हम हर वली का जिक्र बबांगे दहल करते हैं, डंके की चोट पे करते हैं, ये सब हमारे सरदार हैं, हम इन सब के पैरोकार। तो हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब तशरीफ लाते हैं दकन की तरफ, तो बड़ा आपका शोहरा हुआ, शेख दकन के नाम से आप मारूफ हुए, एक बड़ी तादाद आपके हाथ पे इस्लाम भी लाती है, आपसे तबलीग भी होती है, और ये वाकयात है तकरीबन हजरत ख्वाजा बंदा नवाज जो सैयद मोहम्मद मोहम्मद अल हुसैनी कुद्दस सिर्रहू हैं, उनसे कबल, उनसे पहले की बात है। अब रिवायात के अंदर दो बातें आती हैं, एक तो ये कि हजरत पीर नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहमतुल्लाह ने
बाज़ाब्ता तौर पे एक मुसाफिर के जरिए कुछ अपना झूठा खाना खिचड़ी बनवाकर हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी रहमहुल्ला की तरफ भेजी और फरमाया कि ये काफ़ी अरसे के बाद मेरा एक शागिर्द आएगा आपके पास, उसको खिला दिया जाए। तो मालूम यह हुआ कि ख्वाजगान चिश्त भी जिसको अपनी अमानतों का अमीन समझे वो हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। अब ये एक वाकया है। एक वाकया ये भी तारीख में आता है कि हजरत सिराजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपनी वफात से 40 साल कबल अपने पोते हजरत उवैस रहमहुल्ला को बुलाया और बुलाकर आपने नसीहत फरमाई कि 40 साल बाद एक अल्लाह का बंदा आएगा सैयद मोहम्मद मोहम्मद अल हुसैन, जिससे सारा जमाना बंदा नवाज के नाम से जानता है, वो आएगा, उसके लिए मैंने कुछ खिचड़ी तैयार की है, वो उसके हवाले कर दें। बहरहाल वो ताख में रख दिया गया। 40 साल हो या वो तवारीख में जो हजरत पीर नसीर ने भेजा वो 25 साल तक वो तारीख में है, किसी ने कहा 16 साल, किसी ने कहा 25 साल, लेकिन इस दर्जे हद तवातुर तक ये बात पहुंची है कि इसके अंदर कोई शक व शुबा नहीं, हर जगह इस बात का शोहरा है, बेशुमार करामात। मैंने जैसे अर्ज किया कि यही सिर्फ औलिया का वतीरा नहीं रहा बल्कि अल्लाह के वलियों का वतीरा, तो कुरान की रोशनी को फैलाना, हदीस की रोशनी को फैलाना। तो लेकिन इससे भी यकीनी तौर पे आपकी रूह को तस्कीन मिलती है कि कैसे अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदगान खास को अता फरमाता है। तो खिचड़ी तैयार फरमाई। जब आप हजरत सैयद मोहम्मद मोहम्मद हुसैनी सैदना शहबाज दखन हजरत बंदा नवाज के सुदराज आपके आस्थाने पे हाजिर होते हैं और आपके पोते हजरत उवैस से मुलाकात करते हैं और आप देखते हैं मोहम्मद मोहम्मद हुसैनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह को रो पड़ते हैं, फरमाया कि मेरे दादा जान हजरत सैदना सिराजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने मुझे नसीहत फरमाई थी कि आज से तकरीबन 40 साल बाद ये साहब आएंगे मोहम्मद मोहम्मद हुसैनी, उनके लिए मैंने कोई चीज तैयार की है, वो अमानत उनको पहुंचा दें। तो आप ही मोहम्मद मोहम्मद हुसैन? कहा हाँ मैं ही मोहम्मद मोहम्मद हुसैन। तो एक ताख जिसके अंदर वो खिचड़ी को पकाकर रख दिया गया था उसको खोला गया। अब यकीनी तौर पे 40 साल बाद, चार दिन के बाद खाने की कैफियत, बल्कि 4 घंटे के अंदर, रात में पकाओ तो सुबह खराब, सुबह पकाओ तो रात में खराब, और फिर वो उस कड़ाके की गर्मी में ताख के अंदर रखा हुआ खोला जाता है, खिचड़ी न सिर्फ ताजा थी बल्कि गर्म थी, बल्कि उसमें ताजा ताजा दम किया हुआ भापे उससे बाहर आ रही, भापे निकल रही थी। जैसे देखते अल्लाहु अकबर, उस खिचड़ी को हजरत बंदा नवाज ने फिर खुद नोश फरमाया, खाया। एक लंबी तफसील है। बहरहाल अब ये ख्याल हो सकता है कि ऐसे कैसे हो सकता है भाई, पाशा लोगों के पास गए तो ये वलियों के वाकया है, ये खाली किस्से कहानियां ये सुना कि खिचड़ी पकी हुई थी, खिचड़ी में जब भाप निकल रही थी। मैं कुरान की असल आपके सामने रख देता, बात ज्यादा समझ में आई। कुरान मजीद के अंदर असहाबे कहफ का जिक्र किया गया, किया गया असहाबे कहफ वो शख्सियात जिनको सुला दिया गया था। कितने साल? कुरान के अंदर भाई बंदा 3 घंटे सोता, 6 घंटे, 8 घंटे, 12 घंटे, 16 घंटे, कोई चलो सो गया तो 18 घंटे, 24 घंटे कोई सोया तो जिंदा रह सकता, पूरा घर मातम करता, कोमा में चले गया, खत्म हो गया, 2 दिन सो गया तो खत्म किस्सा। 300 साल तक सोते रहे वो और उनका कुत्ता, अस्हाबे कहफ का कुत्ता सोते रहे, और फिर जब जागते हैं 300 साल के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें फिर जब नींद से बेदार किया, और कैसे उनकी नींद में खलल नहीं आना बल्कि सूरज को भी उनके ऊपर से नहीं गुजारता था, यानी सूरज की शुआएं भी उन पे नहीं पड़ती थी, कट मार के जाता था सूरज, ये अल्लाह की कुदरत है। तो मालूम यह हुआ कि जो खुदा के ऊपर से कुर्बान हो जाते हैं अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हयात जाविदाना अता फरमा देता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और कुर्बान हो जाने का मतलब ये नहीं जान ही दे देना, बल्कि जिंदगी के अंदर भी अपनी तमाम तर नफसानी ख्वाहिशात को अल्लाह की रजा पे कुर्बान कर देना, ये असल कुर्बानी।
300 साल तक सांसें भी चलती रही, 300 साल। मालूम कैसा हुआ? तफसीर के अंदर आता है कि वो जो करेंसी जब उन्होंने बाजार में जाके निकाली तो पता लगा ये तो 300 साल पुरानी करेंसी आपने दी है हमें, कहां थे? तो मालूम हुआ कि ये अस्हाबे कहफ के लोग, ये अस्हाबे कहफ है। तो मालूम क्या हुआ कि अल्लाह अगर चाहे तो सब मुमकिन है। ये 40 साल पुरानी खिचड़ी क्या बात, 300 साल के बाद अल्लाह उठा रहा। अजीजाने मुहतरम, तो अल्लाह तबारक व तआला हयात जाविदाना अता फरमाता है, उस खिचड़ी को भी नोश फरमाया और उस आस्ताने से सिलसिले जुनेदिया पूरे हिंदुस्तान के अंदर फैलती है और आज वो सिलसिले जुनेदिया का मरकज है और बड़े बड़े औलिया कामिलीन उस आस्ताने से निकले हैं, वहाँ से ताल्लुक रखते हैं और उसकी जिंदा मिसाल ये है कि आज के जो मौजूदा सज्जादा नशीन हैं उनमें भी वो कैफियत पाई जाती है, वो विलायत की वो कैफियत आज उनमें भी वो पाई जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वैसे भी एक ख़ानदानी ताल्लुक भी है और एक तबके मशायख के होने की वजह से वो भी एक ताल्लुक है, एक अहले सुन्नत के वो एक सरबरा होने की वजह से वो भी ताल्लुक है। अजीज़ान मोहतरम, हमें ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए कि हम अल्लाह के वलियों से, अल्लाह वालों से ताल्लुक बना के रखें। कि यकीन मानिए बज़ा औक़ात ऐसा होता है कि एक आरिफ की नज़र एक फ़कीर की जबान से निकला हुआ लफ्ज अल्लाह तबारक व ताला फिल फौर से कबूलियत अता फरमाते हैं। तो हमें चाहिए ये कि ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह वालों के साथ मरबूत रहें। अल्लाह हमें औलिया अल्लाह का हमेशा चाहने वाला रखे, उनकी पैरवी में रखे। अल्लाह तबारक व ताला हजरत जुनेद बगदादी कुद्दस सिर्रहू की पैरवी में हमें हमेशा रखे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।